I am so fortunate to be born in the family of such great masters of music. My initial taaleem was from my grandfather, Padma Bhushan, Pandit Krishnarao Shankar Panditji, and from my father, Pandit Lakshman Krishnarao Panditji, from whom I am still learning. Azoba, as Tushar, Atul and myself would fondly call our grandfather, was in Gwalior, and we would make frequent visits to Gwalior from Delhi. Of these visits, of course, the high point was the musical taaleem. And in the musical taaleem, Azoba would often emphasize on the importance of discipline. Discipline, not only in the taaleem, in the riyaz, but also as a way of life. He would frequently share with us various incidences. One such incident that I'm remembering right now is about the hours of riyaz that the great masters of music, Ustad Hassu Khan Sahab, Ustad Haddu Khan Sahab, and Ustad Nathu Khan Sahab used to do in the basement cellars of their home in Gwalior. And there, because of the long sitting hours, minor craters had formed. How amazing is that? Azoba would also, in the exchange of letters with my father, very frequently inquire about the progress of our taaleem. My father, Pandit Lakshman Krishnarao Panditji, also shares innumerable incidents. One very, very touching incident that I can tell you is about Ustad Nisar Hussain Khan Sahab. Khan Sahab, when he left the court, he came to live with his dear disciple, Pandit Shankar Rao Panditji, my great-grandfather. It is hard to imagine of a courtly Muslim of extravagant habits living in the austere surroundings of an orthodox Brahmin home. All this was possible only because of music. And there is a lesson to be learnt in the troubled times of today. Pandit Lakshman Krishnarao Panditji takes forward this legacy of music to newer heights. We, as a sixth generation, myself and Tushar, learnt music ever since we gained consciousness. And very unfortunately, we lost Tushar, my elder brother, in a very unfortunate road accident. He was just about to bloom as a very fine artist. And you will see him accompany my father giving vocal support. Love.
पंडित जी, ये रिकॉर्डिंग सुनने के बाद ऐसी पुरानी याद आती है, बहुत पुरानी रिकॉर्ड की थी मैंने। इस समय आपकी आयु क्या होगी? 77 वर्ष। 77 वर्ष? ओहो, ये मेरे ख्याल से मैंने 5-6 साल पहले इसको रिकॉर्ड किया था। और कोई आपकी पहले पुराने ज़माने की कोई तस्वीर होगी जिसे हम देख सकते हैं? हाँ, अवश्य। आपके 25 यवन काल की? हाँ, 25-30 वर्ष की उम्र की है। हाँ, ग्वालियर की पगड़ी है। हाँ, मेरे ख्याल से ये तो इसमें तो आप करीब 25-30 वर्ष लग रहे हैं। हाँ, और ये पगड़ी जो है पंडित जी, ये ग्वालियर ग्वालियर की पेशवाई की है। ये पेशवाई मतलब कोई ब्राह्मणी पगड़ी जिसको कहते हैं, वो तो नहीं? वही है। हाँ, ब्राह्मण इसको पहना करते थे। वही। और इसकी लंबाई जो है 150 हाथ। 150 हाथ? अच्छा। और कोई दूसरी तस्वीर? हाँ, दूसरी वो साफे का भी है। और साफे की? अच्छा। हाँ, ये मुल्तान में। अच्छा, इसके साथ तो तानपुरा भी है। हाँ, तानपुरा, लेकिन मुझे वहाँ राजसभा थी मुल्तान की, मतलब कोई कॉन्फ्रेंस होती वहाँ, हर साल करते थे जी। हाँ, तो वहाँ आप गए थे और भी कलाकार? बहुत कलाकार, काफी कलाकार। अच्छा, तो वहाँ गाने बनाने का, गाने बजाने का माहौल है काफी? बहुत। मुल्तान में? हाँ, मुल्तान में जी। पंडित जी, आपके घराने के बारे में जी, और खास तौर पे ग्वालियर के घराने के बारे में कुछ जानकारी मैं जानना चाहता हूँ। जैसे ये ग्वालियर का घराना जो है, वो कब से और किससे शुरू हुआ, कुछ कह सकते हैं? ये राजा मानसू तोमर जी, 500 बरस हो गए जो किला उन्होंने बनाया है। जी हाँ। वो संगीत के इतने प्रेमी थे, राग दर्पण और दूसरा जी हाँ, दो ग्रंथ उन्होंने भी बनाए हैं, और उस वक्त बहुत कलाकार थे। यहाँ तक तो एक गुजरी थी, उसकी आवाज के ऊपर खुश होकर उन्होंने उसकी शादी करी। अच्छा, गुजरी? गुजरी महल, गुजरी तोड़ी जो है वो उसी के नाम पर है। उसी के नाम पर उसकी आवाज और गाने को बड़ी ताकतवर इतनी थी कि वो दो पड़े लहरते थे, तो एक एक हाथ में दोनों सींग पकड़ के उसने। अच्छा, वो तासीर थी उसके गले में, राग में और शरीर में भी ये तासीर थी। अच्छा, दोनों की लड़ाई में जाकर दोनों को अलग कर दिया। जी हाँ, तो वहाँ से आपका ग्वालियर घराना प्रारंभ होता है। हाँ, 500 वर्ष होगा। और उसमें कौन स्तंभ जो होते हैं? हाँ, वहाँ फिर वैसे कौन थे? फिर तानसेन, संगीतज्ञ, संगीतज्ञों में तानसेन भी हो गए वहाँ। वही से जलम का जलम स्थान उनका वही है। जी हाँ, 28 वर्ष के। हाँ, सिलसिला तो वहीं से शुरू होता है तानसेन। हाँ, तानसेन। और फिर उसके बाद, उसके बाद में फिर पीरबक्ष, लक्षण पीरबक्ष जो है जी, वो फिर ग्वालियर में आए। दुखा सुखा नखा, ये तीनों भाई, और उन्होंने उनकी परंपरा फिर सुखा ने 3 शिष्य बनाए। जी हाँ, और बाबा वो सदारंग अदारंग जिनके नाम से वो ख्याल, उन्होंने ख्याल बनाए, वो उनके परंपरा से, उन्हीं की परंपरा से। अच्छा, तो ख्याल का खास वहाँ घराना रहा। और उसके पहले तानसेन के जमाने से वहाँ पर चलता होगा। जी हाँ, तो कोई ऐसे कोई खास एक छाप है? हाँ, जो कि हम कह सके कि हाँ, ये ग्वालियर अंग का ये निशानी है। हाँ, ऐसे कोई ख्याल होंगे वहाँ पर? हाँ, कुछ एक नमूना आप पेश कर सकते हैं? हाँ, बनाए रे आए बलई झुमरा बलिया लो गे आए के विलंबताल। और ये खास बात ग्वालियर की ये होगी कि बहुत विलंबत नहीं होता है, बल्कि ठेका भी समझ में आता है। और हाँ, उसकी बंदिश भी, बंदिश की रचना जो है बहुत गहन का रहने से
उसका उतना माधुर्य पड़ा चला गया। अच्छा, ये तो रहा विलंबित ख्याल का। द्रुत ख्याल का कोई खास नमूना पेश कर? सराहना भी है, वो ये भी है। सराहना? सराहना भी। अच्छा, और एक पंडित जी, वो ग्वालियर में मैंने सुना था कोई तप ख्याल होते हैं, यानी टप्पा और ख्याल ऐसे मिला जुला एक मिश्रण। ख्याल अंक के टप्पे हैं। ख्याल अंक के टप्पे? हाँ, ख्याल अंक। अच्छा, उसका एक नमूना पेश हो। दिल जा मा ये टप्पा और टप्पे भी मशहूर हैं। हाँ, टप्पे भी अलग से। टप्पे का क्या खास ये रहा, क्योंकि टप्पे में तो बोली जो है वो पंजाबी बोली होती है, और कोई लेकिन उसके उसकी जो चलन है जी वो बहुत अलग है। उसके टप्पे अंकी उसके शब्द पंजाबी रहेंगे, शब्द तो पंजाबी रहेंगे जी, लेकिन तानों को भी बहुत मुर्कियाँ और झटकेदार ताने। अच्छा, कोई ऐसे ही टप्पे भी हम सुन सकते हैं जिसमें कि पंजाबी शब्द न हो, न रहे हो? ऐसा नहीं। अच्छा, जरा एक टप्पे का नमूना थोड़ा सा। जोर से छेड़ी। चाल पे चाली, चाल पे सुनने के बाद तो हम करीब न मालूम को कितने वर्ष पहले पहुंच जाते हैं। पंडित जी, वैसे आपके पिताजी जो हैं स्वर्गीय शंकर गायनाचार्य शंकर पंडित जी, ये छोटपन से हद्दू का साहब के पास रोज गाना सुनने को जाते थे। एकनाथ पंडित, गणपत राव, तीनों भाई है जी, वह चार पांच साल उनके पास जाते थे। अच्छा। हाँ, हद्दू खान साहब जब 3 घंटे 4 घंटे गाए बगैर वो कभी रहते नहीं थे, उनका सुनने के लिए जाते थे। और उनकी शिष्य मंडली भी काफी बहुत रही होगी बहुत। क्योंकि आजकल अच्छा पंडित तो वहाँ सुनने के लिए आते थे, और फिर उनका इतना प्रेम हुआ कि वो कोई जलसे में जब गाते थे पहले शंकर जी से एक चीज जी सुनकर उनका कौतुक कर और फिर आप गाने के बैठते। अच्छा पंडित जी, यहाँ दिल्ली में जो राष्ट्रपति पुरस्कार जो दिए गए थे, उसमें भी आपको मुझे 59 में जी एक राष्ट्रपति जी का ये संगीत का पुरस्कार है, मेरा नहीं है। हाँ, संगीत। अच्छा, ग्वालियर परम्परागत अवार्ड। हाँ हाँ, वाह वाह। इसमें राष्ट्रपति जी ने मेरे ख्याल से कोई शाल या कश्मीरी शाल जी और सोने का कड़ा। अच्छा अच्छा, और सनद भी दी थी आप प्राचीन संगीत को पुरस्कार। अच्छा, इसके अतिरिक्त ग्वालियर में कोई तानसेन उर्स भी तो मनता है। हाँ, तानसेन उर्स भी आज 50 बरस से हम गुणीजन पहले बनाते थे जी, फिर माधवराव महाराज जी ने कैलाशवासी उन्होंने एक बजट बना के जी उसका एक स्वरूप 2-3 दिन बनता था जी। आजकल ग्वालियर में काफी उसके चर्चा भी होती है, हर साल बड़ा होती है,
हाँ बहुत बड़ा हुआ है जी। उस वक्त मैंने उस मदर के ऊपर आपने फूल चढ़ाए थे? उसको फूल नहीं, मैंने उद्घाटन किया। अच्छा, उद्घाटन किया था, मतलब उद्घाटन में चादर चढ़ाते होंगे? नहीं, माला चढ़ा के उद्घाटन। जी हाँ जी हाँ। अच्छा पंडित जी जी, ये तो खैर रही चर्चा, अब मैं चाहूँगा कि मेरी ये विनंती है कि कोई खास ग्वालियर घराने की ऐसी कोई चीज़ आप सुनाएं जो कि किसी ने सुनी नहीं होगी, या आप भी उसको शायद कमी गाते होंगे, ऐसी कोई नई चीज़ किसी राग में। मेरे दो तीन इसके वो भी आपको बताऊंगा। सितारा शिवाजी छत्रपति महाराज के मंदिर में जी, मेरा और खान साहब अब्दुल करीम खान साहब जी, बाल कृष्ण बुआ जी का जी, तीनों का अच्छा अच्छा वो उनके मंदिर में हुआ था, गाना हुआ था। गाना हुआ ऐसे ही अमृतसर कॉन्फ्रेंस के वक्त में तीनों एक साथ गाए? नहीं, साथ में नहीं। अच्छा, अलग अलग। मैं पहले गाया। अच्छा, फिर बाद में अब खास साहब अब्दुल। अच्छा, कौन सी चीज़ है वो, जरा सा कौन सा राग गाया होगा आपने वो? उस वक्त का तो इतना याद नहीं रहेगा। अच्छा, सन 12 की जो जिक रहा है जी हाँ, सन 12। तो मैं चाहूँगा कि कोई ग्वालियर का खास और आपके पसंद का कोई अगर राग हो तो वो जरा सुनाइएगा। उसके बाद में नमूना, उसके बाद में अहमदाबाद में कॉन्फ्रेंस हुई थी जी हाँ, महात्मा जी के इसमें जी हाँ संगीत की कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें विष्णु दिगम्बर जी ने और बहुत गुणीजन आए थे जी जी, वहाँ भी कॉन्फ्रेंस हुई थी। और अमृतसर कांग्रेस पंडित जी, वो मुझे अब झट से याद आ गया कि शंकरा में एक आपकी कोई चीज़ है जिसको आप बहुत अच्छी तरह से ये करते हैं, वो ज़रा सुनाने का कष्ट कीजिएगा। Hoy de mahay de mahina jumra jumra karte ha mahay de
Oh.
Bye.
Jalewa
जाने